बाराबंकी में बाढ़ जैसा हाल, 2000 लोग फंसे, 620 लोगों को रेस्क्यू किया। अभी 5 दिन बरसेंगे बादल, लेकिन 38 जिले रह गए सूखे। बुधवार को प्रदेश के 17 जिलों में बारिश का अलर्ट है। बाराबंकी में 330 मिमी रिकॉर्ड बारिश के बाद वहां बाढ़ जैसी हालत है। एनडीआरएफ ने बाढ़ प्रभावित इलाकों से 620 लोगों को रेस्क्यू किया है। रेस्क्यू ऑपरेशन आज भी चलाया जाएगा।